हेलो ट्वीटी, क्या हुआ था? आप डर क्यों गए? Are you scared? Okay, go home. Yes, go home. Come on, in your house. Yes, good boy. In your house. In. Yes. आप डर क्यों गए थे इतने सारे पिजन को देख के? इसीलिए मैंने यहाँ म्यूजिक भी लगाया, रेडियो। मैंने कहा ट्वीटी डरेगा नहीं। Come on, good boy. Go in. Are you hungry? भूखी लगी है? Are you hungry? Go and have your food, okay? Oh. आप डर क्यों गए थे? इतने सारे पिजन आए थे, पिजन को देख के डर गया ट्वीटी। Are you scared of the pigeons? कोई कुछ नहीं कहता तेरे को। Go in. Good boy. Go in. Eat your food. Eat your food. Yum yum yum. Eat your food. Good boy. Shabash. You're such a good boy. Tweety is my good bird. Were you hungry? But you were scared, हैं? क्यों डर गया था मेरा बेटा? अय्या, इतने सारे पिजन से डर गया था? ओके, खा ले, खा के देन यू कैन डू सम नैप। ओके, मैं बंद कर देती हूँ। आई विल क्लोज। ओके, आई विल क्लोज इट। चलो, ईट योर फूड एंड स्लीप फॉर अ व्हाइल। अच्छा, थोड़ी नीनी कर ले। बाय ट्वीटी, बाय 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 बाय। गुड बर्ड। नहीं, मैंने वहाँ बाहर मत देख, वो देख मैंने कर्टन कर दिया। आई शो यू, लुक। ठीक है, मैंने कर्टन कर दिया है ग्लास डोर के आगे, तो आप ट्वीटी डरेगा नहीं। ठीक है, अब आप डरोगे नहीं, कोई पिजन नहीं आता। ओके। स्केरी बर्ड है, स्केरी कैट बोलते ना, स्केरी बर्ड भी है तू। चल, ओके, बाय बाय, एंजॉय योर फूड। इतना डर जाता है एकदम अगर किसी बाहर के कोई बर्ड को देख ले। स्केरी। चलो, ओके, एंजॉय योर फूड। बाय बाय।